क्या आपका भी खांस खांस कर बुरा हाल हो गया है? खांसते खांसते पेट दर्द करने लगा है, चेहरा लाल हो जाता है? तो इसके लिए मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक बहुत अच्छी होम रेमेडी। इसके लिए आपको लेना है एक अदरक का छोटा सा टुकड़ा, उसको आग में आपको भून लेना है। उसके बाद इसका आपको छिलका उतार लेना है। छिलका उतारने के बाद आपको इस पर डालनी है थोड़ी सी हल्दी पाउडर। फिर उसके बाद इस टुकड़े को आपको मुंह में रख लेना है और दांतों से हल्का दबाते हुए आपको इसका रस जो निकलेगा उसे चूसते रहना है। जैसे जैसे वो गले में जाता जाएगा आपकी खांसी धीरे धीरे गायब होती चली जाएगी।